Good morning, dear students. I am Mohammed Iqbal Sofi, your Zoology teacher. Today we are going to discuss about the structure of chromosomes. Now, humne introduction mein padha tha ki chromosomes hai kya? Chromosomes are thread-like structures. Thread-like structures present inside the nucleus. Jab hum ek cell ko stain karte hain, theek hai? For example, hum filgen stain ya astrocarbene stain use karenge, to wahan pe nucleus stain hoga. Jab nucleus stain hoga, to wahan pe hame thread-like structures dikh rahe hain. Un thread-like structures ko hum naam dete hain chromosomes. Theek? Now, what are they? They are the vehicles of heredity. They can transfer the genetic information from parents to their offspring, or from one generation to the next generation. Theek? They control the metabolism of the cell. Whatever the cell do, cell ki kya function hai, wo kaise function karegi, kab kya function karni hai, wo sara decide karta hai chromosome. Phir maine bola tha ki ye chromosome hai kya? Us waqt chromosome hai ki iska composition kya hai? Ye kis cheez se bana hai? To aapko yaad hoga maine kaha tha, they are made up of DNA and protein. Chromosome sirf DNA jo hamara genetic material hai aur iske sath proteins hote hain, ye dono milkar banate hain chromosomes. Theek, aaj hum dekhenge ki ye jo chromosome hai, humne padha iski kya function hai, iski definition humne padhi, theek, iska composition humne padha. Aaj hum dekhenge what is the structure of chromosomes. To jab hum staining ke zariye chromosome ko dekhte hain, to wahan pe hame do structures nazar aate hain, do structures nazar aate hain. Agar hum chromosome ko stain kar rahe hain, theek hai, to wahan pe hame do cheeze dikhenge. Ek small constructed area, hame center mein ek construction jaisa narrow area jiski lightly stain hoga. Stain utni zyada nahi hogi, light stain hoga. Fast stain yahan se aayegi, yahan se light stain aayegi. To central region hum dekhenge jahan pe staining kam hogi, narrow area hoga, construction jaisa hoga, usko hum naam dete hain centromere. Centro माने center, mere माने body, central body. और हम वहाँ पे दो arms देखते हैं. उन arms को हम नाम देते हैं chromatids. जैसे कि यहाँ से एक arm है, यहाँ से एक arm है. इस arm, अब हम chromosome को arm यहाँ पे नहीं बोलेंगे, इसका नाम है chromatids. ठीक? तो structure में हमें दो चीजें दिख रही हैं, centromere और chromatids. ठीक? अगर हम इस chromosome या अगर हम homologous chromosome की बात करेंगे, तो वहाँ पे भी central construction, उसको हम नाम देंगे centromere, और वहाँ पे arms हैं, इनको हम नाम देते हैं chromatids. आपको पता है कि जो हमारी body में chromosome होते हैं, वो in the form of pairs होते हैं, उनको हम नाम देते हैं homologous pair. अभी homologous pair यहाँ से हैं, ठीक है, दो chromosomes हैं, central, centromere और arms, उनको हम नाम देते हैं chromatids. अब यहाँ पे दो chromatids हैं, तो इनको आप कहीं books पे देखोगे, इनका हम और एक नाम देते हैं sister chromatids. Sister chromatids, chromatids या sister chromatids, क्योंकि ये chromosome same हैं, ये जो दो chromosomes हैं, they are the two forms of the same chromosome, two forms of the same chromosome, homologous pair है. तभी हम उनको नाम देते हैं सिस्टर क्रोमोसोम्स. चाहे ये होमोलॉगस पेयर हो या खाली एक क्रोमोसोम हो, इनमें भी सेंट्रोमियर और क्रोमेटिड्स है. अगर हम ये क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर डिटेल में पढ़ेंगे, तो हम देखते हैं कि जो क्रोमोसोम की आउटर बाउंड्री होती है, आउटर बाउंड्री क्रोमोसोम की आउटर बाउंड्री होगी, इस बाउंड्री को हम नाम देते हैं पेलिकल, फर्स्ट आउटर मोस्ट बाउंड्री. अगर यही क्रोमोसोम हम डिटेल में स्टडी करेंगे, डीपली स्टडी करेंगे, तो हमें यहाँ पे नज़र आएगा कि बाहर से एक थिन शीथ, शीथ को हम कहते हैं कवरिंग, एक थिन कवरिंग होती है मेड अप ऑफ प्रोटीन, नॉन जेनेटिक मटेरियल, क्योंकि जेनेटिक मटेरियल डीएनए है. तो ये जो बाउंड्री है क्रोमोसोम की बाहर वाली, ठीक है, पेलिकल जिसे हम नाम देते हैं, ये बना है प्रोटीन से. सो फर्स्ट कवरिंग ऑफ द क्रोमोसोम, जो क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में हम पहला पढ़ेंगे, या फर्स्ट स्ट्रक्चर जो क्रोमोसोम में प्रेजेंट होता है, वो होता है पेलिकल. व्हाट इज पेलिकल? इट इज द आउटर थिन शीथ, शीथ माने कवरिंग, थिन होता है, ठीक है,
made up of non-genetic material, usually made up of protein. That is why it is also called as protein covering. So, the chromosome ki bahar wali layer hoti hai, ye bana hota hai protein se. Is protein covering ko hum naam dete hain pellicle. Theek? Aur second structure, the second jo hum is chromosome mein dekhte hain, wo hai matrix. Wo hai matrix. It is the second one jo hum dekhte hain. What is matrix? Matrix is a ground substance. देखो इस क्रोमोसोम के अंदर क्या है डीएनए है अब ये डीएनए जो है ना ये एक एक सबस्टेंस में प्रेजेंट है इन द फॉर्म ऑफ हम अभी देखेंगे इन द फॉर्म ऑफ लूपस होता है ठीक है तो ये जो ग्राउंड सबस्टेंस जिसमें ये डीएनए होता है ठीक है जिसमें ये डीएनए होता है उस ग्राउंड सबस्टेंस को हम नाम देते हैं इट्स अ मैट्रिक्स व्हाट इज मैट्रिक्स इट इज अ ग्राउंड सबस्टेंस ऑफ द क्रोमोसोम मेड अप ऑफ आरएनए होता है प्रोटीन होता है और कुछ लिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं तो ये जो मैट्रिक्स यहां इस क्रोमोसोम में है ठीक है ये बना है प्रोटीन से आरएनए से और कुछ लिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं इसी में होता है हमारा जेनेटिक मैटर दैट इज डीएनए सो सेकंड पॉइंट जो सेकंड स्ट्रक्चर क्रोमोसोम में आता है वो है मैट्रिक्स और उसके बाद नाउ इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट दैट इज क्रोमोनिमेटा अगर हम देखेंगे थर्ड जो इंपॉर्टेंट इसमें होता है देखो पेलिकल और मैट्रिक्स ये दोनों नॉन जेनेटिक हैं डीएनए के बगैर आरएनए होता है इसमें प्रोटीन्स होते हैं लिपिड मॉलिक्यूल्स ये दोनों ही नॉन जेनेटिक हैं ठीक है मगर इस क्रोमोसोम में हमें पता है कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन इन द फॉर्म ऑफ डीएनए अब ये जो डीएनए है ना ये डीएनए कंडेंसड फॉर्म में है कंडेंसर इन द फॉर्म ऑफ थ्रेड होता है इस क्रोमोसोम के अंदर हमें एक थ्रेड देखने को मिलेगी उस थ्रेड को हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा अगर हम देखेंगे क्रोमोनिमेटा क्रोमो माने कलर निमा माने थ्रेड सो क्रोमोनिमेटा क्या है अगर हम इसका लफ्जी माने देखेंगे एक कलर्ड थ्रेड कहां पे क्रोमोसोम के अंदर प्रेजेंट होती है इस कलर्ड थ्रेड या इस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा व्हाट इज दिस क्रोमोनिमेटा इट कंटेन्स डीएनए इट कंटेन्स डीएनए या क्रोमेटिन इन द फॉर्म ऑफ इसमें डीएनए होता है क्रोमोनिमेटा कलर थ्रेड है मगर ये कलर थ्रेड किस चीज से बना है डीएनए से बना है ठीक सो व्हाट इज क्रोमोनिमेटा इट इज अ क्रोमेटिन थ्रेड देखो क्रोमेटिन आपको पता है कि इसमें डीएनए होता है ठीक है डीएनए क्रोमेटिन क्रोमोसोम दे आर द नेम्स ऑफ द सेम मॉलिक्यूल मगर स्टेज की डिफरेंस होती है ठीक है हम ये पढ़ेंगे आगे जब हम डीएनए पैकेजिंग पढ़ेंगे मगर इस वक्त व्हाट इज क्रोमोनिमेटा इट इज अ क्रोमेटिन और डीएनए स्ट्रैंड इस क्रोमोसोम के अंदर देखो इस क्रोमोसोम के अंदर एक स्ट्रैंड प्रेजेंट है इस तरह से एक स्ट्रैंड प्रेजेंट है इस स्ट्रैंड को हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा कलर थ्रेड ठीक ये किस चीज से बनी है इट कंटेन्स कंडेंसर्ड क्योंकि आपको पता होगा जब मैंने इंट्रोडक्शन में कहा था कि क्रोमोसोम कब बनता है क्रोमोसोम एक सेल में तब बनेगा जब वो सेल डिवाइड करना चाहेगी जब एक सेल डिवीजन माइटोटिक फेज या एम फेज में जाएगी उस वक्त क्रोमेटिन या डीएनए चेंज होगा क्रोमोसोम में अब ये जो डीएनए कंडेंस हुआ ताकि एक क्रोमोसोम बने ठीक है उस वो कंडेंसड क्रोमेट या कंडेंसड डीएनए होता है इन द फॉर्म ऑफ क्रोमोनिमेटा सो क्रोमोनिमेटा क्या है कि जब डीएनए कंडेंस होता है क्रोमोसोम बनाने के लिए तो वहां पे एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनता है उसी थ्रेड को हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा नाउ व्हाट इज क्रोमोनिमेटा इट इज अ क्रोमेटिन थ्रेड ठीक प्रेजेंट इनसाइड द क्रोमोसोम क्रोमोसोम के अंदर प्रेजेंट है इट कंटेन्स कंडेंसड क्रोमेटिन इन द फॉर्म ऑफ लूपस देखो यहां पे देखोगे आप ठीक है यहां पे अगर ये कंडेंसड क्रोमेटिन है तो यहां पे लूप लाइक स्ट्रक्चर बनता है इन द फॉर्म ऑफ लूप्स प्रेजेंट होता है ठीक है ये लूप क्या है ठीक है हम ये देखेंगे जब हम फॉर्मेशन ऑफ क्रोमोसोम या डीएनए पैकेजिंग पढ़ेंगे तो उस वक्त आपको समझ आएगी लूप्स क्या होते हैं ठीक है मगर इस वक्त आप सिर्फ याद रखो कि ये कंडेंसड क्रोमेटिन है इन द फॉर्म ऑफ थ्रेड होता है ठीक है तो उसी को हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा नाउ अनदर तो हो गया क्रोमोनिमेटा इट इज द थर्ड ठीक है थर्ड है इसके अंदर ठीक जो डीएनए से बनी है कंडेंसड डीएनए से ठीक है तो उसको हम नाम देते हैं क्रोमोनिमेटा अब फोर्थ पॉइंट दैट इज सेंट्रोमियर देखो मैंने पहले ही जब मैंने स्टार्ट किया तो मैंने बोला कि हम जो ही स्टेन करेंगे क्रोमोसोम को तो वहां पे एक हमें एक कंस्ट्रक्टेड एरिया नैरो एरिया जहां पे स्टेन कम होगी उस एरिया को हम नाम देते हैं सेंट्रोमियर देखो यहां पे है सेंट्रोमियर ठीक है नाउ व्हाट इज सेंट्रोमियर इट इज अ नैरो ठीक लाइटली ठीक
स्टेनर पार्ट ऑफ द क्रोमोसोम, क्योंकि ये स्टेन के जरिए हमें दिखता है. जो भी हम यहाँ पे पढ़ते हैं ये स्टेन के जरिए हमें नजर आता है. ठीक है, अब जब स्टेन की तो वहां पे कंस्ट्रक्टेड एरिया आया तो उसे हम नाम देते हैं सेंट्रोमियर. नैरो लाइटली स्टेन पार्ट ऑफ क्रोमोसोम वायर टू क्रोमेटिड्स आर अटैच्ड टू ईच अदर. देखो ये इस वक्त यहाँ पे एक क्रोमेटिड है, यहां से दूसरा क्रोमेटिड है, एक आर्म है दूसरी आर्म है. ये हमें यहाँ पे एक दूसरे के साथ अटैच दिख रहे हैं. कहाँ पे, कहाँ से, सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर के जरिए. जो तो ये जो सेंट्रोमियर होता है इट इज अ पार्ट वायर दीज टू क्रोमेटर्स आर अटैच टू ईच अदर. ठीक है, अब इसका फंक्शन क्या होता है अगर हम देखेंगे ये जो सेंट्रोमियर है इसका फंक्शन क्या होता है. देखो यहां पे ये सेल है, ठीक है, क्रोमोजोम बना है, इसमें क्रोमोजोम्स है. अब इस सेल को डिवाइड करना है, मतलब क्रोमोजोम को सेपरेट करना है. तो आपको पता होगा सेल डिवीजन के दौरान सेल में एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर बनता है फ्रॉम सेंट्रियोल्स. ये सेंट्रियोल्स है यहां पे, ठीक है, दो सेंट्रियोल्स होते हैं सेंट्रोसोम में. ठीक, तो वहां पे माइक्रोट्यूबुल थ्रेड्स बनते हैं, तो उन थ्रेड्स को हम नाम देते हैं स्पिंडल फाइबर्स. तो उनको हम नाम देते हैं स्पिंडल फाइबर्स. अभी सेंट्रोमियर का काम क्या होता है, ठीक है, ये जो स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं ज्यूरिंग माइटोसिस या ज्यूरिंग मियोसिस, ठीक है, ये इस क्रोमोसोम से अटैच होते हैं, यहां पे इस क्रोमोसोम से अटैच होंगे. ठीक है, तो वो अटैच कहां पे होते हैं, वो यहां सेंट्रोमियर सेंट्रल रीजन पे मोस्टली लोकेट होते हैं. ठीक है, देखो अगर यहां पे ये क्रोमोसोम है, ठीक, ये रहा सेंट्रोमियर, तो यहां पे पहले कुछ प्रोटीन्स आते हैं, प्रोटीन इस सेंट्रोमियर को कवर करते हैं, प्रोटीन. ठीक, उसके बाद यहां से आएंगे स्पिंडल. तो जो सेंट्रोमियर का पहला काम है इट प्रोवाइड्स अ साइट ऑफ अटैचमेंट फॉर द स्पिंडल फाइबर्स. स्पिंडल फाइबर्स आर अटैच्ड टू इट ड्यूरिंग सेल डिवीजन. जब सेल डिवीजन होगा तो इन क्रोमोसोम्स के साथ स्पिंडल अटैच होगा, तो कहां से अटैच होगा, पहले सेंट्रोमियर के जरिए होगा अटैच. उसकी वजह से क्या होगा, ये जो क्रोमोसोम है ना ये मूव करेंगे टुवर्ड्स पोल्स, जिसे हम एनाफेज कहते हैं. सेग्रीगेशन ऑफ क्रोमोसोम्स होगा वहां पे. ठीक है, क्रोमोसोम्स सेपरेट होंगे, ठीक है, एक इस पोल की तरफ और दूसरा क्रोमोसोम इस पोल की तरफ, तो वहां पे एनाफेज. आपने पढ़ा होगा एनाफेज में क्या होता है, क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं. तो जब स्पिंडल फाइबर्स इस सेंट्रोमियर को अटैच करते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा, मूवमेंट ऑफ द क्रोमोसोम्स होते हैं. ठीक है, क्रोमोसोम एक दूसरे के साथ सेपरेट होते हैं, तो हम उस वक्त इस सेंट्रोमियर को नाम देते हैं काइनेटोकोर. तो आपने पढ़ा होगा कि उस वक्त सेंट्रोमियर का नाम होता है काइनेटोकोर. काइनेटोकोर का मतलब क्या है, काइनेटो मतलब इट इज अ सम सॉर्ट ऑफ स्ट्रक्चर दैट हेल्प्स इन द मूवमेंट ऑफ द क्रोमोसोम्स. क्योंकि यहां पे प्रोटीन अटैच हुई, फिर स्पिंडल अटैच हुआ, तो उसकी वजह से मूवमेंट ऑफ द क्रोमोसोम हुआ. ठीक है, तो हम इसको नाम देते हैं काइनेटोकोर. काइनेटोकोर सेंट्रोमियर वन ऑफ द सेम, बस सिर्फ यहां पे प्रोटीन्स है कुछ, ठीक, तो उसकी वजह से मूवमेंट ऑफ द क्रोमोसोम्स हो गए. ठीक, और एक काम होता है इस सेंट्रोमियर का, दैट इज सेकंड वन, इट गिव शेप टू द क्रोमोसोम. देखो अगर ये क्रोमोसोम है, ठीक है, तो स्पिंडल अटैच हुआ, ठीक, तो उसकी वजह से ये पोल की तरह मूव होगा. ठीक है, यहां पे भी क्रोमोसोम, तो ये इस पोल की तरह इस पोल की तरफ अटैच होगा, ठीक, या मूव होगा. ठीक, तो उसकी वजह से क्या होता है, जब ये मूव करेगा, देखो इट विल मूव इन दिस फॉर्म. चूंकि सेंट्रोमियर सेंटर में है, जब ये मूव करेगा तो उसकी शेप बनेगी वी शेप. इस क्रोमोसोम को हम नाम देते हैं मेटासेंट्रिक. मतलब ये जो सेंट्रोमियर है ना, ये सेंटर में प्रेजेंट है, ठीक है, मिडवे में, मिड पॉइंट पे प्रेजेंट है. ठीक है, तो उसकी वजह से ये जो क्रोमोसोम का शेप आ रहा है वो वी शेप होगा. ठीक, इस तरह से होता है. और एक फॉर्म सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक,
टीलोसेंट्रिक. ये डिफरेंट शेप्स ऑफ द क्रोमोसोम्स हैं, जो किसकी वजह से, अगर हम कहेंगे कि क्रोमोसोम्स के टाइप है मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक. सो दीज टाइप्स ऑफ ऑन द बेस ऑफ सेंट्रोमियर. ठीक है, या हम कभी कभार कहते हैं कि क्रोमोसोम की वी शेप है, आई शेप है, जे शेप है, एल शेप है. तो वो शेप किसकी वजह से है, दैट इज पोजिशन ऑफ द सेंट्रोमियर. तो इसका और एक काम है, इट गिव शेप टू द क्रोमोसोम. ये दूसरा फंक्शन है किसका, सेंट्रोमियर का. ठीक है, नाउ द अनदर इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन द स्ट्रक्चर ऑफ द क्रोमोसोम इज द टेलोमियर. ठीक है, पेलिकल मैट्रिक्स, क्रोमोनियोमीटर, सेंट्रोमियर हमने पढ़े. ठीक है, अब और एक स्ट्रक्चर है, दैट इज टेलोमियर. ये टेलोमियर है क्या, ये जो क्रोमोसोम है ना, इसके एंड्स, ये जो इसके एंड्स होते हैं, इन एंड्स को हम नाम देते हैं टेलोमियर. ठीक है, सो टेलोमियर क्या है, दे आर द टर्मिनल एंड्स ऑफ द क्रोमोसोम, बट दे आर नॉन स्टिकी. नॉन स्टिकी का मतलब क्या है, देखो अगर ये यहाँ पे क्रोमोसोम है, ठीक है, ठीक, तो इसके अंदर डीएनए है, इसके अंदर डीएनए. अगर ये एंड ओपन होगा, देखो यहां से, ठीक, तो यहां से और एक क्रोमोसोम है, ठीक, इसके अंदर भी है डीएनए, तो ये इसका एंड भी ओपन है. ठीक है, तो यहां से क्या है, ओपन एंडेड क्रोमोसोम. ठीक, टिप नहीं है, टर्मिनल एंड नहीं है, यहां पे ओपन एंडेड क्रोमोसोम है. तो उसकी वजह से क्या होगा, ये डीएनए और ये डीएनए एक दूसरे के साथ बॉन्ड बनाएंगे, तो अटैच हो गई, स्टिक हो गई एक दूसरे के साथ. ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा, तो ये जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम नंबर 2, क्रोमोसोम नंबर 3, 4, 5, ये एक लेंथ, लॉन्ग क्रोमोसोम्स बनाएंगे. ठीक है, तो ये जो क्रोमोसोम का टेलोमियर होता है, ठीक, अगर ये नहीं होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, देयर विल बी ओपन एंडेड क्रोमोसोम्स. उसकी वजह से क्या होगा, ये जो एक क्रोमोसोम है, ये किसी और क्रोमोसोम के साथ अटैच होगा, स्टिक होगा. ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इस डीएनए को क्लोज किया है. ठीक है, यहाँ से टिप बनाया है, क्लोज किया है. ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होता है, देखो अगर ये यहाँ से डीएनए है, ठीक है, टेलोमियर के पास, टेलोमियर के पास डीएनए, तो ये होगा स्टिक किसी और के, और क्रोमोसोम के साथ. ठीक है, अब ये अटैचमेंट बचाने के लिए, ये जो टेलोमियर होता है, इसका डीएनए यहाँ से लूप आउट होता है, इस तरह से एक लूप लाइक स्ट्रक्चर बनाता है. ठीक है, हेयर पिन, हेयर पिन लूप. ठीक, तो उसकी वजह से क्या होगा, देखो जब ये क्रोमोसोम ओपन एंडेड था, ठीक, तो उस वक्त एक क्रोमोसोम दूसरे क्रोमोसोम के साथ बॉन्ड बनाता था. ठीक है, क्योंकि एंड तो ओपन थे, तो बॉन्ड बनता था. ठीक, स्टिक होते थे क्रोमोसोम. अब सेंट्रोम, अब यहाँ पे सॉरी टेलोमियर आया, टेलोमियर को, टेलोमियर पे हम क्या करते हैं, डीएनए को, डीएनए को हेयर पिन लूप में इस तरह से फोल्ड करते हैं. डीएनए इज फोल्डेड इनटू हेयर पिन लूप लाइक स्ट्रक्चर. तो उसकी वजह से क्या होगा, ये जो यहाँ से डीएनए है, ये इस डीएनए के साथ अटैच नहीं होगा. ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होगा, ये क्रोमोसोम और ये क्रोमोसोम, ये एक दूसरे के साथ स्टिक नहीं होंगे, अटैच नहीं होंगे. ठीक है, दैट इज वाई कि टेलोमियर्स आर नॉन स्टिकी टर्मिनल एंड्स ऑफ द क्रोमोसोम. इनका काम क्या है, दे प्रिवेंट द अटैचमेंट ऑफ क्रोमोसोम्स विथ ईच अदर. जो अभी मैं समझा रहा था कि अगर ये ओपन एंडेड क्रोमोसोम था, तो ये क्रोमोसोम्स एक दूसरे के साथ स्टिक होते, अटैच होते, तो उसकी वजह से लेंथ बढ़ जाती. ठीक है, अब यहां से डीएनए को हमने फोल्ड किया इनटू हेयर पिन लाइक लूप लाइक स्ट्रक्चर, तो उसकी वजह से अटैचमेंट प्रिवेंट हुआ. ठीक है, सो इनका फंक्शन, इनका जो काम होता है, फंक्शन होता है, दे प्रिवेंट द अटैचमेंट ऑफ क्रोमोसोम्स विद ईच अदर. ठीक, और एक इंपॉर्टेंट जो इस सेंट्रोमियर, सॉरी इस टेलोमियर में पूछा जा सकता है नीट में, वो क्या है, ये जो टेलोमियर का डीएनए होता है, देखो ये यहां से टेलोमियर का डीएनए है. ठीक है, ये डीएनए बना होता है रिपीटेड सीक्वेंस से, यहां से एक रिपीट, यहां से फिर से एक रिपीट, यहां से फिर से एक रिपीट. ठीक, ये जो टेलोमियर का एंड डीएनए होता है, ठीक है, ये बना है बेस सीक्वेंस से, मगर वो बेस सीक्वेंस रिपीटेड होते हैं. ठीक है, इसमें एक रिपीटेड सीक्वेंस देखी गई है, TTAGGG. ठीक है, सो टेलोमियर में जो डीएनए होता है, दैट इज मेड अप ऑफ रिपीटेड बेस सीक्वेंस. टेलोमियर हैज रिपीटेड बेस सीक्वेंस. बेस सीक्वेंस क्या है, TTAGGC. ठीक है, ये रिपीट होता है अराउंड 2500 टाइम्स. ठीक है, ये जो डीएनए एंड में होता है, ठीक है, इसमें कोई
जीन नहीं होता है, ठीक है, ये सिर्फ रिपीटेड सीक्वेंस से बना है, ठीक है, वो रिपीटेड सीक्वेंस तो यहाँ से है, ठीक है। अब ये कितनी बार रिपीट है, 2500 टाइम्स रिपीटेड है, ठीक है। सो इसके बाद ये जो लेंथ ऑफ द टेलोमियर डिटरमाइन द एजिंग ऑफ द पर्सन, अब आप कहोगे कि ये जो अगर इसमें कोई जीन नहीं है, ठीक है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन नहीं है इस टेलोमियर में, तो इसको क्यों रखा है, ठीक है, इसको क्यों रखा है। देखो इसका अलग से मैकेनिज्म है, ये डीएनए है, टेलोमेरिक डीएनए रिपीटेड सीक्वेंस से बना है, एक रिपीट, दूसरा रिपीट, तीसरा, इस तरह से 2500 टाइम्स रिपीटेड है, ठीक है। यहां से जेनेटिक इंफॉर्मेशन है, जीन वन, जीन टू, जीन थ्री, जीन फाइव, यहां से जीन्स है, ठीक। नाउ जब एक सेल, यहां से डीएनए मॉलिक्यूल है, जब ये सेल डिवाइड करेगी तो यहाँ से दो सेल्स बनेंगे, इसमें भी डीएनए होगा, इसमें भी डीएनए होगा, ठीक है। ये यहाँ पे है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन के दौरान क्या होता है, अगर ये यहाँ से डीएनए है, इसका जो एंड है, यहाँ से भी एंड है टेलोमियर, ठीक, आपको पता होगा कि ये रेप्लिकेशन हो जाएगी, ठीक है, रेप्लिकेशन हो जाएगी, ठीक। इसमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन है, इसमें भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होगी, मगर ये एंड्स ऑफ द क्रोमोसोम है, ठीक है, टेलोमेयर है, ठीक, मेड अप ऑफ रिपीटेड सीक्वेंस, ठीक। तो जब ये रेप्लिकेट होगा, ठीक है, तो उस वक्त ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन 100% रेप्लिकेट होगी, 100% इसकी कॉपी हो जाएगी, मगर ये जो एंडस होते हैं ना, ये कुछ एंडस रह जाते हैं, ठीक है। अगर इसमें टेलोमेयर के रिपीट 2500 टाइम्स हैं तो रेप्लिकेशन हो गई, तो रेप्लिकेशन के दौरान ये रिपीट्स तो रिपीट्स भी रेप्लिकेट होंगे, मगर सारे नहीं होंगे, ठीक है। लेट यहाँ से दो रिपीट्स कट गए तो इसमें आएंगे 24 या 5 रिपीट्स कट गए, 2495 रिपीट्स हैं इसमें, ठीक। अब जब ये डीएनए ये सेल आगे और डिवाइड करेगी, ठीक है, तो उस वक्त क्या है, उस वक्त भी जब डीएनए रेप्लिकेट होगा, ठीक है, तो ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ये भी रेप्लिकेट होगा, ठीक है, और टेलोमेयर की ये जो रिपीट्स हैं ये भी रेप्लिकेट हो जाएंगे, मगर उस वक्त भी ये रिपीट्स थोड़े कम हो जाएंगे। ये जो अगर रिपीट्स यहाँ पे 25 थे, ठीक है, अब 24 रह गए, ठीक है। अब यहाँ से ये जो रिपीट्स फिर से रेप्लिकेट हो गए, ये था फर्स्ट डिवीजन, अब ये सेकेंड डिवीजन है, ठीक है। सेकेंड डिवीजन के दौरान क्या होगा, ये रिपीट्स फिर से कम होंगे, लेट दे आर 2500। अब थर्ड डिवीजन होगा, उस वक्त जब डिवीजन होता है तो रेप्लिकेशन भी होती है, तो रेप्लिकेशन ये जो डीएनए है सारा डीएनए रेप्लिकेट होगा, मगर ये जो एंडस है ना, एंडस में कुछ रिपीट्स रह जाते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन यहां से या पूरे रिपीट्स यहां से रेप्लिकेट नहीं होते हैं, एक दो कट जाते हैं, पांच छह कट जाते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होगा, धीरे धीरे से ये लेंथ कम हो जाएगी, धीरे धीरे से ये लेंथ कम हो जाएगी टेलोमेयर्स की, ठीक है। तभी हम कहते हैं कि टेलोमियर की लेंथ से हम डिटरमाइन करते हैं एज ऑफ द पर्सन, एजिंग। जितने ये एंडस, एंडस में जो रिपीट्स हैं, जितने ये कम होंगे, ठीक है, उतनी एज होगी पर्सन की, जितने कम होंगे उतनी एज कम, न्यू बॉर्न होगा, ठीक है, चाइल्ड होगा, मगर जितनी ये रिपीट्स कम है, जितने रिपीट्स कम हैं या ये टेलोमियर के रिपीट्स कम हैं, उतनी ज़्यादा एक पर्सन की एज होती है। सो लेंथ ऑफ द टेलोमियर डिटरमाइन द एज ऑफ द पर्सन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिखा था, दे प्रोटेक्ट द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ऑफ द डीएनए। मान लो यहाँ पे टेलोमियर नहीं है, यहाँ पे जीन है, ठीक है, यहाँ पे जीन है, जीन वन, जीन 100, ठीक है। मान लो यहाँ पे कोई रिपीट ही नहीं था, कोई टेलोमियर ही नहीं है, जब ये डीएनए रेप्लिकेट करेगा, ठीक, तो मैंने क्या कहा कि ये एंडस रेप्लिकेट नहीं होते हैं, ठीक है, कुछ बेस सीक्वेंसेस रह जाती हैं। मान लो अगर इस जीन की 1000 बेसिस थी, ठीक है, 100 बेसिस यहाँ पर रेप्लिकेट नहीं हुई, तो उस वक्त क्या होगा, ये जो जीन 100 है ना, इट बिकम्स नॉन फंक्शनल,
क्योंकि इसके सीक्वेंस कट हुए, पूरी तरह से रेप्लिकेट नहीं हुए. तो क्या हुआ, ये जो जीन 100 था, ठीक है, 100 पोजीशन पे हमारा जीन था, ये क्या हुआ, इट बिकम्स डिलीट हो गया. ठीक है, ये यहां पे जेनेटिक इंफॉर्मेशन है. जीन 1 भी इंपॉर्टेंट है, जीन 100 भी इंपॉर्टेंट है. ठीक है, जीन 1 भी इंपॉर्टेंट है, जीन 100 भी इंपॉर्टेंट है. अगर यहां पे टीलोमियर नहीं है, टीलोमियर के रिपीट्स नहीं है, तो क्या होगा, जो ही ये डीएनए रेप्लिकेट करेगा, ठीक है, तो इसमें कुछ बेस सीक्वेंस डिलीट हो जाएंगे. जब कुछ बेस सीक्वेंस इस जीन के डिलीट हो गए, इस दिस जीन बिकम्स नॉन फंक्शन और दिस जीन बिकम्स डिलीट, ये फंक्शनल नहीं रहा. ठीक है, अब अल्लाह ताला ने क्या किया है, इस जेनेटिक इंफॉर्मेशन को बचाने के लिए अल्लाह ताला ने क्या रखा है, टीलोमियर. क्योंकि जब टीलोमियर ये रिपीटेड सीक्वेंस से बना है, जब रेप्लिकेट होगा तो कुछ सीक्वेंस कट हो जाएंगे, मगर कट हो जाएंगे आउट ऑफ दीज 225 या 2500 टाइम्स, ये जो टीलोमियर के रिपीट्स होते हैं. सो ड्यूरिंग ईच डिवीजन टीलोमियर के रिपीट कट हो जाएंगे, जेनेटिक इंफॉर्मेशन प्रोटेक्ट होगी. आपको समझ आ रही है मेरी बात, ठीक है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन ये यहां से थी. अगर टीलोमियर नहीं होगा तो जीन डिलीट होगा. अब टीलोमियर है, ठीक है, टीलोमियर ही डिलीट होगा, मगर जीन प्रोटेक्टर रहेगी, जीन की इंफॉर्मेशन प्रोटेक्टर रहेगी. सो इंपॉर्टेंट है दे प्रोटेक्ट द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ऑफ द जीन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है. ठीक है, इसको समझना बहुत मुश्किल है, मगर आप समझने की कोशिश करो कि अगर यहां से टीलोमियर नहीं होगा तो जीन की सीक्वेंस कट हो जाएगी. ठीक है, जब जीन की सीक्वेंस कट होगी तो जीन बिकम्स नॉन फंक्शनल. एक सेल में जीन नॉन फंक्शनल हो तो जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकता है, सेल की डेथ हो सकती है. ठीक है, अब यहां पे टीलोमियर है तो टीलोमियर की वजह से क्या है, इस जेनेटिक इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्शन मिल रही है, क्योंकि यही सीक्वेंस दिन ब दिन या हर एक डिवीजन में कम होती जाएगी. समझ आ रही है मेरी बात. सो टीलोमियर दे प्रोटेक्ट द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ऑफ द डीएनए. ठीक, टीलोमियर हैज रिपीटेड बेस सीक्वेंस. मैंने आपको कहा कि ये जो एंड होता है एक ही सीक्वेंस नहीं है. ठीक है, रिपीट सीक्वेंस 2500 टाइम्स रिपीट की गई हुई है. ठीक है, हर एक डिवीजन के बाद ये लेंथ कम होती जाएगी. ठीक है, तो उसकी वजह से हमें लेंथ ऑफ द क्रोमोजोम डिटरमाइन द एज ऑफ द पर्सन. जितने डिवीजन्स हो जाएंगे उतनी लेंथ कम हो जाएगी. इसका मतलब है कि सेल ने बहुत डिवीजन्स किए हैं तो एज ऑफ द पर्सन बहुत है, एज ऑफ द पर्सन बहुत है. ठीक है, नाउ और एक इंपॉर्टेंट है, द एंजाइम टीलोमेरेस मेंटेन इज द एंडस ऑफ द क्रोमोसोम. ठीक है, अब देखो अगर हम इस हिसाब से जाएंगे, पर डिवीजन एक रिपीट कम होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, ये सेल सिर्फ 2500 टाइम्स डिवाइड कर सकती है, उसके बाद जेनेटिक इंफॉर्मेशन डिलीट हो जाएगी. ठीक है, मगर अब ऐसा नहीं है कि सेल इतनी ही डिवीजन करेगी, कोई सेल मल्टीपल ऑफ डिवीजन कर सकती है. जैसे कि आपने पढ़ा होगा स्पर्मेटोजेनेसिस, तो जर्मिनल सेल कितनी डिवीजन्स करती है, बहुत सारे डिवीजन्स करती हैं. ठीक है, सो अब इन टीलोमियर की लेंथ को मेंटेन करना जरूरी है, क्योंकि अगर ये हर डिवीजन में कंटिन्यूसली कम होते गए तो क्या होगा, एक वक्त आएगा सेल का जब ये सेल डेथ हो जाएगी, क्योंकि इसके जीन्स डिलीट हो जाएंगे. अब इस लेंथ को मेंटेन करते हैं, देखो अगर डिवीजन ने 5 रिपीट्स कम किए, मगर अब क्या होगा, ये जो एंजाइम टीलोमेरेस है उसकी वजह से लेंथ ऑफ द क्रोमोसोम मेंटेन हो जाएगी. ठीक है, देखो कैसे, अगर ये यहां से डीएनए है और यहां से एंड है टीलोमियर. ठीक है, अब इस डीएनए को रेप्लिकेट करना है, ठीक, विद द हेल्प ऑफ, आपने पढ़ा होगा डीएनए पॉलीमरेज. ठीक, इस टीलोमियर को भी रेप्लिकेट करना है. ठीक है, टीलोमियर को भी रेप्लिकेट करना है. इस टीलोमियर को रेप्लिकेट करने के लिए हमारे पास कौन एंजाइम होती है सेल में, टीलोमेरेस. ठीक है, व्हाट इज टीलोमेरेस, यहां पे मैं लिखता हूं, इट इज आरएनए, आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज. आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, इसका काम होता है इन एंडस को मेंटेन रखना, इसकी रेप्लिकेशन करना. समझ आया, इसकी रेप्लिकेशन करना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेल की, क्योंकि अगर टीलोमियर नहीं है तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन डिलीट हो सकती है. अब ये टीलोमियर की लेंथ को मेंटेन कौन करेगा, अनदर एंजाइम, यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज आपने पढ़ा होगा थर्ड है, तो यहाँ पे और एक एंजाइम होगी, दैट इज टीलोमेरेस. ठीक है, व्हाट इज टीलोमेरेस, आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, इसकी वजह से टीलोमियर के एंड
ٹیلومیر کے جو اینڈ ہوتے ہیں ٹھیک ہے ان کی ریپلیکیشن ہو جاتی ہے. سمجھ آیا؟ ٹھیک ہے. مگر اب کیا ہے کہ یہ جو ٹیلومیرس ہیں یہ 2500 اگر یہاں پہ ریپیٹس ہیں تو ہو بہو 2500 ٹائمز یہ ریپیٹس پھر سے نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے. تو کم ہوگا 2495. ٹھیک ہے. 2400 جتنے ریپلیک ڈویژنس ہو جائیں گے ٹھیک ہے اتنے ریپیٹس کم ہو جائیں گے. سمجھ آیا؟ دیٹس آل. گڈ مارننگ ڈیئر اسٹوڈنٹس, آئی ایم محمد اقبال صوفی یور زولوجی ٹیچر. آج ہم ایک نیا چیپٹر اسٹارٹ کریں گے, وہ ہے بایو مالیکولس. ٹھیک ہے. میں نے پہلے بھی کچھ بچوں کو بایو مالیکولس کے بارے میں بولا تھا. ٹھیک ہے. واٹ آر بایو مالیکولس, کون کون سا بایو مالیکول ہے, ان کی کیا فنکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. مگر پھر سے ہم آج اچھی طرح سے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. نئے سے اسٹارٹ کریں گے, دیٹ از بایو مالیکولس. ٹھیک ہے. بایو مالیکولس میں ہم پہلا بایو مالیکول اٹھائیں گے, دیٹ از کاربوہائیڈریٹس. ٹھیک ہے. تو تھوڑا ریکیپچولیٹ کریں گے, واٹ آر بایو مالیکولس. بایو مالیکولس دیکھو, آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جو سیل ہے کیا. ٹھیک ہے. کیونکہ میں نے بہت بار سیل کے بارے میں ڈسکس کیا ہے. ٹھیک ہے. جو بھی ہم نے کنگڈم اینیملیا پڑھا ہے تو بار بار سیل کا ہی ڈسکس ہو رہا تھا. ٹھیک ہے. آرگنز کے بارے میں, ٹیشوز کے بارے میں ڈسکس ہو رہا تھا. ٹھیک ہے. تو آپ کو سیل کی ڈیفینیشن جو ہوتی ہے, اٹ از دا بیسک یونٹ آف لائف, اسٹرکچر اینڈ فنکشن یونٹ آف دا لائف. ٹھیک ہے. یا ہم سمپلی کہیں گے اٹ از دا بلڈنگ بلاک آف لائف. لائف کی ایگزسٹنس ہے سیل سے. ٹھیک ہے. اگر لائف میں کوئی پروسیس ہو رہا ہے, ایک لیونگ آرگنزم کے اندر کوئی پروسیس ہو رہا ہے, وہ پروسیس, ٹھیک ہے, یہ جو پروسیس ہوتی ہیں وہ کون کرتا ہے؟ اٹ از آل سیل. ٹھیک ہے. چاہے ڈائجیشن ہو, ریسپریشن ہو, ایکسکریشن ہو, ٹھیک ہے, یا ریپروڈکشن ہو. ٹھیک ہے. کوئی بھی لائف پروسیسز ہیں آپ کی باڈی میں ہیں, یا ہماری باڈی میں, یا کسی اور آرگنزم کی باڈی میں ہیں, تو وہ کون کرتا ہے؟ سیل. ٹھیک ہے. اور یہ جو سیل ہے نا, اٹ از اے بلڈنگ بلاک آف لائف. ٹھیک ہے. وائی اٹ از کالڈ از بلڈنگ بلاک آف لائف, بیکاز آل دا سیلز پرفارم دا بیسک فنکشنز آف دا لائف. ٹھیک ہے. اور اگر ہم لیونگ آرگنزم دیکھیں گے, 1.8 million آرگنزم ڈسکور ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ ہر ایک لیونگ آرگنزم کس سے بنا ہے؟ اسٹارٹنگ پوائنٹ از اے سیل. ٹھیک ہے. جو آپ کو پتا ہوگا, جب ہم کریکٹرسٹکس آف لیونگ آرگنزم پڑھ رہے تھے تو اس وقت بھی میں نے بولا کہ ہر ایک لیونگ آرگنزم کے اندر سیل ہوتی ہے, سیل اسٹرکچر. ٹھیک. تو یہ جو سیل ہے نا, ہم اور ایک ڈیفینیشن اس کی بولتے ہیں, دیٹ از اسٹرکچرل اینڈ فنکشنل یونٹ آف لائف. یونٹ آف لائف. ٹھیک. اسٹرکچرل اینڈ فنکشنل یونٹ آف لائف. اگر فار ایگزامپل ہیومن ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک, ہیومن باڈی, یہ ہیومن باڈی بھی کس سے بنا ہے؟ سیل سے بنا ہے. کس طرح سے؟ دیکھو, سیلز گیٹ ایگریگیٹڈ, دے فارم ٹیشو. آپ کو پتا ہوگا سیلولر آرگنائزیشن. ٹھیک ہے. ٹیشوز گیٹ ایگریگیٹڈ, دے فارم آرگنز. آرگنز بناتے ہیں آرگن سسٹم. ٹھیک. ڈائجسٹو سسٹم, ریسپریٹری سسٹم, ریپروڈکٹیو سسٹم, ایکسکریٹری سسٹم, نروس سسٹم وغیرہ وغیرہ. جب ان آرگن سسٹمز کو ہم ملاتے ہیں تو وہاں پہ بنتا ہے ایک انڈیویجول یا ایک آرگنیزم. ٹھیک. تو ایک آرگنیزم کو بنانے کے لیے بھی ہمیں کیا چاہیے؟ بلڈنگ بلاک کون ہے؟ دیٹ از اے سیل. ٹھیک. اگر یہ آرگنیزم میں کوئی فنکشن کر رہا ہے, دیٹ از ڈائجیشن. ٹھیک ہے. ٹھیک. یہ ڈائجیشن بھی, یہ تو لائف کی پروسیس ہے. ٹھیک ہے. اس آرگنزم کا زندہ رہنا تو نیوٹریشن یا ڈائجیشن تو مسٹ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ڈائجیشن بھی پرفارم کرتا ہے کون؟ سیل. اگر یہ آرگنزم ریسپریشن, مطلب گلوکوز کو بریک ڈاؤن کرنا, ٹھیک ہے, تو وہاں سے اے ٹی پی نکلے گا, وہ اے ٹی پی بھی, یا اے ٹی پی بنانے کا کام کس کا ہوتا ہے؟ وہ بھی سیل کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو سیل از اے بلڈنگ بلاک آف لائف, کیونکہ ہر ایک آرگنزم سیل سے بنا ہے. ٹھیک. اسٹرکچرل اگر ہم ہیومن کو دیکھیں گے تو اس کا جو باڈی اسٹرکچر ہوتا ہے یہ الٹیمیٹلی سیل سے بنا ہے. ٹھیک. فنکشنل یونٹ آف لائف. اگر یہ ہیومن ڈائجیشن ریسپریشن, ٹھیک, یہ لائف پروسیس پرفارم کرتا ہے, مگر یہ پروسیسز بھی کون پرفارم کرتا ہے الٹیمیٹلی؟ دیٹ از دا سیل. سو سیل از ویری امپورٹنٹ. ٹھیک. سیل کے بغیر ہم لائف کو امیجن نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. لائف اسٹارٹ ود دا سیل. تو اب آپ کے ذہن میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ, ٹھیک ہے,
एक इम्पॉर्टेंट कंफ्यूजन, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन अराइज होगा कि अगर सेल इतनी इम्पॉर्टेंट है एक लाइफ के लिए, ठीक है, पर ये सेल किस चीज़ से बनी है? ठीक है, माना कि सेल स्ट्रक्चर फंक्शन और बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, मगर ये सेल किस चीज़ से बनी है? ठीक है, नाउ व्हाट इज द मटेरियल या व्हाट आर द इंग्रेडिएंट्स ऑफ सेल? सेल का बनाने वाला मटेरियल कौन है, इंग्रेडिएंट कौन है? ठीक है, आपके दिमाग में यही क्वेश्चन आएगा कि अगर सेल इतनी फंक्शंस परफॉर्म कर रही है, ठीक है, मगर ये सेल किस चीज से बनी है? व्हाट आर द इंग्रेडिएंट्स ऑफ द सेल? ठीक है, व्हाट इज द मटेरियल यूज्ड बाय द नेचर टू बिल्ड द सेल? सच मटेरियल्स, सच इंग्रेडिएंट्स आर कॉल्ड एज बायो मॉलिक्यूल। सिंपली बायोमॉलिक्यूल क्या है? बायोमॉलिक्यूल दोज सबस्टेंसेस, दोज मॉलिक्यूल्स, दोज मटेरियल्स विच आर यूज्ड बाय द नेचर टू बिल्ड द सेल। सेल को बिल्ड करने के लिए हमें जो चीज होती है वो है बायोमॉलिक्यूल। जिस तरह से हम एक लेट एक एरोप्लेन को बनाएंगे तो वहाँ पे कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स, मशीन, इंजन वगैरह वगैरह अब हमें ज़रूरत है ताकि एक व्हीकल या एक एरोप्लेन बन जाए। ठीक है, उसी तरह से अगर सेल को बनाना है तो वहाँ पे भी कोई मटेरियल लगेगा। ठीक है, उस मटेरियल को ही नाम देते हैं हम बायोमॉलिक्यूल्स। ठीक है, तो अगर हम बायोमॉलिक्यूल्स की थोड़ी मतलब स्टैंडर्ड डेफिनेशन देंगे तो व्हाट आर बायोमॉलिक्यूल्स? Biomolecules are those molecules or those substances that make structural and functional aspect of cell. What are biomolecules? Biomolecules are those molecules that make structural and functional aspect of the cell. Cell का structure जो बनाएगी, ठीक है, अगर cell कोई function perform करती है, ठीक है, तो उस molecule को हम कहेंगे कि ये biomolecule है। For example, ये cell है, आपको पता है cell का outermost boundary that is called as plasma membrane, इसके अंदर होता है protoplasm. The outermost boundary of the cell is called plasma membrane. जो उसको different या जो उसको ये जो यहाँ से बाहर का environment है और ये cellular environment, इन दोनों को एक हम कहेंगे कि separate जो करेगा, ठीक है, उसे हम नाम देंगे plasma membrane. इसके अंदर होता है protoplasm. अब इस protoplasm को हमने दो चीज़ों में divide किया है, ठीक है, बाहर है cytoplasm, ठीक, और अंदर से क्या है, nucleus. इस साइटोप्लाज्म में कुछ मॉलिक्यूल्स फ्लोट हो रहे हैं, हाँ, उनको हम नाम देते हैं सेल ऑर्गेनेल्स. ठीक, ये है सेल, ठीक, प्लाज्मा में है, साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस है, सेल ऑर्गेनेल्स है. ठीक है, ये इट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द सेल. ठीक है, आर्किटेक्चर ऑफ द सेल. मतलब ये जो सारा स्ट्रक्चर है ना, ये भी वहां पे तो कोई मॉलिक्यूल होगा जिनकी वजह से ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना, साइटोप्लाज्म बना, न्यूक्लियस बना, ठीक है, सेल ऑर्गेनेल्स बने. इन्हीं को हम बोलते हैं बायोमॉलिक्यूल्स, कि जो इस सेल का स्ट्रक्चर बनाएंगे उनको हम नाम देते हैं कि दे आर कॉल्ड एज बायोमॉलिक्यूल्स. ठीक, अब देखो ये जो सेल है ना, ये कोई फंक्शन कर रही है. लेट ये फंक्शन है डाइजेशन, ये फंक्शन है रेस्पिरेशन. ठीक है, ठीक, डाइजेशन है, रेस्पिरेशन है, या कोई ट्रांसपोर्टेशन है. ठीक है, इन फंक्शंस को भी लेट ये सेल परफॉर्म कर रही है, मगर सेल कौन सा मॉलिक्यूल यूज कर रही है इन फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए, उन मॉलिक्यूल्स को भी हम नाम देते हैं बायोमॉलिक्यूल्स. मतलब जो सेल का स्ट्रक्चर भी बनाएंगे और अगर सेल कोई फंक्शन कर रही है वो फंक्शन भी यही मॉलिक्यूल्स करेंगे, उन्हीं को हम नाम देते हैं बायोमॉलिक्यूल्स. ठीक, elaborated more, थोड़ा बहुत तो elaborated more, अगर हम देखेंगे biomolecules में कौन कौन आता है. number one, carbohydrates,
second one is protein, third one is lipids, fourth is nucleic acids. ये वो बड़े मॉलिक्यूल्स हैं जो सेल का स्ट्रक्चर और फंक्शन फंक्शन एस्पेक्ट ऑफ द सेल सेल का स्ट्रक्चर भी बनाएंगे और सेल की जो फंक्शन होती हैं वो भी यही चार परफॉर्म करेंगे. ठीक है, देखो कैसे. ये सेल का है प्लाज्मा मेम्ब्रेन. इट इज इंपॉर्टेंट फॉर द सेल. आपने पढ़ा होगा ये 9th-10th में, सेल के लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत जरूरी है क्योंकि सेल का एनवायरमेंट और बाहर का एनवायरमेंट इन दोनों को जो सेपरेट कर रहा है दैट इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ठीक, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या इस सेल में कोई मॉलिक्यूल एंटर होने वाला है या वहां से आउट होने वाला है ये भी डिसाइड करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ट्रांसपोर्ट जिसे हम कहते हैं. ठीक है, तो ये फंक्शन होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की. अगर हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन को देखेंगे कि ये किस चीज से बना है तो सबसे पहले आता है लिपिड. ये लिपिड से बना है, उसके अंदर होते हैं प्रोटीन्स, मेनली टू पार्ट्स लिपिड एंड प्रोटीन्स, समटाइम्स कार्बोहाइड्रेट्स और कुछ 3-5% होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, 60% लिपिड्स, 40% प्रोटीन्स एंड 5% ठीक कार्बोहाइड्रेट्स. आउट ऑफ 100 इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. ठीक है, एंड इट डिपेंड्स अपॉन फ्रॉम सेल टू सेल. ठीक है, सेल टू सेल वेरी करता है कि इसका कंपोजिशन क्या है, इसका इसकी परसेंटेज क्या होगी, इसकी परसेंटेज क्या होगी, इसकी परसेंटेज क्या होगी. मतलब चाहे जो भी सेल मेम्ब्रेन हो या जो भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो वो इन तीन चीजों से बना है, लिपिड प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट. ये तीनों ही क्या है, दे आर बायोमॉलिक्यूल्स. अगर हम और एक समझाने के लिए मैं और एक न्यूक्लियस. ठीक, न्यूक्लियस में आपको पता है. ठीक है, उसमें होता है डीएनए या होता है आरएनए. ठीक है, ये डीएनए और आरएनए दे आर डीएनए और आरएनए ये क्या है, दे आर न्यूक्लिक एसिड्स. समझ आ रही है मेरी बात? ठीक, तो अगर न्यूक्लियस भी है प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी है. ठीक है, इसको बनाने के लिए भी या न्यूक्लियस के अंदर डीएनए आरएनए होता है. ठीक है, तो डीएनए आरएनए है क्या, दे आर न्यूक्लिक एसिड्स. एंड व्हाट आर न्यूक्लिक एसिड्स, दे आर बायोमॉलिक्यूल्स. और एक एग्जांपल, अगर हम माइटोकॉन्ड्रिया को लेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया आप लोगों को पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया है क्या. ठीक है, पावर हाउस ऑफ द सेल जो एटीपी बनाएगा. ठीक है, अगर हम इस माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर देखेंगे तो वो स्ट्रक्चर किस चीज से बना है, इसके पास भी होता है लिपिड प्लस प्रोटीन, लिपिड और प्रोटीन, लिपिड एंड प्रोटीन दे आर बायोमॉलिक्यूल्स. ठीक, इसी तरह से अगर हम देखेंगे लेट सेल वॉल, और एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता है कि जो मैंने आपसे बार बार मैंने कहा है कि प्लांट्स फंगे और बैक्टीरिया प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी और एक लेयर होती है, आउटर एनवलप होता है, उसको हम नाम देते हैं सेल वॉल. दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर देयर शेप, आपको पता है शेप के लिए. ठीक है, या रिजिडिटी के लिए ये बहुत जरूरी है सेल वॉल. अगर हम सेल वॉल का कंपोजिशन देखेंगे प्लांट्स में तो आपको पता है कि सेल वॉल किससे बना है, सेल्युलोस. एंड व्हाट इज अ सेल्युलोस, सेल्युलोस इज अ कार्बोहाइड्रेट. एंड व्हाट इज अ कार्बोहाइड्रेट, इट इज अ बायोमॉलिक्यूल. सो अगर आप सेल का कोई भी स्ट्रक्चर ले लो उसका, या सेल का कोई भी पार्ट ले लो उसका जो स्ट्रक्चर होगा, हाँ, जो बनाने वाला मटेरियल होगा वो इन्हीं चार में से होगा, दैट इज बायोमॉलिक्यूल्स. समझ आ रही है मेरी बात? अब लास्ट पॉइंट, स्ट्रक्चर में एक्सप्लेन किया कि सेल का स्ट्रक्चर जो भी है वो किससे बना है, बायोमॉलिक्यूल्स. दीज आर द एग्जांपल्स, ये आप नोट कर सकते हो. ठीक, अब और एक इंपॉर्टेंट, दैट इज द फंक्शन, फंक्शन ऑफ द सेल. लेट डाइजेशन इज अ फंक्शन ऑफ सेल. यहां से एक सेल है, ठीक है, जो डाइजेशन कर रही है. आपको पता है डाइजेशन के लिए हमें चाहिए कुछ एंजाइम्स. ठीक है, कुछ एंजाइम्स, एंजाइम्स. फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करना है तो हमें चाहिए एंजाइम दैट इज एमाइलेस, सिलेवरी एमाइलेस. ठीक,
अगर हमें प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करना है तो हमें चाहिए पेप्सिन, टेंथ में पढ़ा होगा पेप्सिन, ट्रिप्सिन। अगर हमें लिपिड को डाइजेस्ट करना है तो वहां पे आएगा लाइपेस। अगर हमें डीएनए आरएनए को डाइजेस्ट करना है तो हमें चाहिए न्यूक्लियस। ठीक, ये डाइजेशन अगर फूड को करना है, दैट दिस इज द फूड। आपको पता है फूड में होता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड। ठीक, अब अगर इसको डाइजेस्ट करना है तो आपको पता है कि एट लास्ट सेल होगी, सेल डाइजेस्ट करेगी। सेल किस तरह से डाइजेस्ट करेगी? वो सेल क्या करेगी? सिक्रीट, सिक्रीट क्या करेगी? एंजाइम्स। ठीक, अब एंजाइम कौन सी है? कार्बोहाइड्रेट के लिए एमाइलेस, प्रोटीन के लिए पेप्सिन ट्रिप्सिन, लिपिड के लिए लाइपेस, डीएनए आरएनए के लिए न्यूक्लियस। ये फूड में यूजुअली प्रेजेंट होता है। डाइजेशन करनी है, फंक्शन करनी है सेल को, डाइजेशन। ठीक है, तो किस एंजाइम सिक्रीट। अब अगर मैं इनका कंपोजिशन देखूं, इन चारों का कंपोजिशन देखूं, दे ऑल आर एंजाइम्स, बट दीज एंजाइम्स आर मेड अप ऑफ, मेड अप ऑफ प्रोटीन्स। एंड व्हाट आर प्रोटीन्स? दे आर बायोमोलिक्यूल्स। समझ आ रही है मेरी बात? ठीक, सो सेल की जो स्ट्रक्चर या इसका फंक्शन जो है ना, वो सारा परफॉर्म करता है कौन? दैट इज बायोमोलिक्यूल्स। ठीक है, आपको समझ आई है मेरी ये डेफिनेशन? दैट आर, दैट फॉर्म द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन एस्पेक्ट ऑफ द सेल। ठीक है, अब बायोमोलिक्यूल्स को एक एक उठाने से पहले आपको एक चीज याद रखनी है, वो क्या है कि ये जो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं दे आर यूजुअली पॉलीमर्स। बायोमोलिक्यूल्स आर यूजुअली पॉलीमर्स। पॉलीमर क्या है? जहां पे रिपीटिंग यूनिट होगा, रिपीटिंग यूनिट होगा। ठीक है, रिपीटिंग यूनिट होगा पॉलीमर, हम उसे कहेंगे, उस मॉलिक्यूल को कहेंगे जहां पे कोई चीज रिपीट रिपीट हो रही है, उसे हम पॉलीमर कहते हैं। ठीक है, देखो सबसे पहला बायोमॉलिक्यूल कौन है? वो है कार्बोहाइड्रेट। ठीक, तो इसका मान है कि वहां पे ये पॉलीमर है। ठीक है, तो इसका रिपीटिंग यूनिट होगा, रिपीटिंग यूनिट ऑफ कार्बोहाइड्रेट इज कॉल्ड मोनोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड। जैसे सेलुलोस एक, अभी मैंने बोला सेल वॉल में प्रेजेंट होता है। ठीक है, इट इज अ लॉन्ग चेन पॉलीमर, लॉन्ग चेन पॉलीमर ऑफ मॉलिक्यूल्स। उस मॉलिक्यूल्स को हम नाम देते हैं ग्लूकोज, ग्लूकोज, ग्लूकोज। अब दूसरा प्रोटीन, ये भी एक बायोमॉलिक्यूल है, इंपॉर्टेंट बायोमॉलिक्यूल, जो भी अभी मैंने आपको बोला, इसका रिपीटिंग यूनिट है एमिनो एसिड्स। अब लिपिड, थर्ड बायोमॉलिक्यूल, दैट इज लिपिड, इसका रिपीटिंग यूनिट क्या है? वो है फैटी एसिड प्लस ग्लाइसरॉल। अब फोर्थ बायोमॉलिक्यूल, दैट इज न्यूक्लिक एसिड, इसमें कौन आता है? डीएनए एंड आरएनए। ये भी पॉलीमर है, मतलब इसमें भी रिपीटिंग यूनिट होगा, लॉन्ग चेन होगा। उस रिपीटिंग यूनिट को हम नाम देते हैं न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड। ठीक, बायोमॉलिक्यूल्स आपको पता है स्ट्रक्चर एंड फंक्शन एस्पेक्ट ऑफ द सेल जो बनाएंगे। ठीक, अब ये पॉलीमर्स होते हैं, अगर कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, ये भी पॉलीमर है, तो इसका रिपीटिंग यूनिट होगा मोनोसैकेराइड, प्रोटीन एमिनो एसिड, लिपिड फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल, न्यूक्लिक एसिड जिसमें इंपॉर्टेंट है डीएनए आरएनए आता है, वहां पे भी क्या होगा? रिपीटिंग यूनिट, दैट इज न्यूक्लियोटाइड। ठीक,